अरे डैडी बच्चा चले चुप चुप। अरे ये कहाँ से आवाज आ रही है? पोपो का? इसके चप्पल से आ रहा है क्या? अरे फिर भी आवाज आ रहा है। किधर से आ रहा है भाई पोपो का आवाज? अच्छा बेटा डैडी ये के पकड़ो। पापा के जूते से आ रहा है क्या? अरे अब किधर से आ रहा है भाई ये पोपो की आवाज? बेटा अरे आवाज यहाँ से नहीं आ रही। ये आवाज तो यहाँ से आ रही। उधर से आ रहा है। अरे ये क्या